अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बनाएंगे दरबारी चिकन। अगर आप नॉर्मल चिकन की रेसिपी से परेशान हो गए तो आपने एक बार ये दरबारी चिकन ज़रूर ट्राई करना है। तो चलिए बनाने अनियन का बरिस्ता और 2 टमाटो का पेस्ट बना लेंगे। फिर हम दरबारी मसाला बना लेंगे, जो मेंशन है वो सारे मसाले हम पीस लेंगे। चिकन मैरिनेट करेंगे, जिसके लिए हम मेंशन मसाले और दरबारी मसाला ऐड करेंगे। उसे मैरिनेट करेंगे कम से कम 1 घंटे के लिए, या आप ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं। पतीले में हम 5 टेबलस्पून ऑयल, 1 टेबलस्पून बटर डाल के मैरिनेटेड किया हुआ चिकन थोड़ा सा पानी डाल के उसे कवर करेंगे और 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। फिर हम अनियन और टमाटो का पेस्ट डाल के उसे भी 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। फिर हम इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लेंगे, गार्निश करेंगे फ्रेश क्रीम, हरा धनिया, ग्रीन चिल्ली और कसूरी मेथी के साथ। सो व्यूअर्स, दरबारी चिकन एकदम सिंपल और इजी रेसिपी है। इसमें सिर्फ हमें दरबारी मसाला प्रिपेयर करना है और कोई स्पाइसेस डालने की ज़रूरत नहीं है। डू ट्राई दिस रेसिपी एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक